हिचकी आने पर आपको क्या लगता है कि आपको पानी पीना चाहिए या फिर कोई आपको याद कर रहा है तो उसको ढूंढ कर उसके पास जाना चाहिए? दोस्तों ऐसी कई सारी चीजें होती हैं हिचकी को लेकर, लेकिन क्या कभी आपने सुना है कि किसी जगह का नाम हिचकी आने की वजह से पड़ गया? जी हाँ, वर्ल्ड में एक ऐसी जगह जिसका नाम हिचकी आने की वजह से पड़ गया। सऊदी में एक एरिया का नाम विंस्टन हिकअप है और इसका ये नाम पड़ा क्योंकि इसके पीछे भी एक कहानी है। कहा जाता है कि जब विंस्टन चर्चिल नाम के एक आदमी सऊदी अरब और जॉर्डन के बीच की सीमा तय कर रहे थे, तब ज्यादा शराब पीने की वजह से उनको आ गई हिचकी और उनका हाथ फिसल गया और उन्होंने हजारों वर्ग किलोमीटर वाली कीमती जॉर्डियन जमीन को सऊदी अरब के हिस्से में डाल दिया और इसी वजह से इस भूखंड को विंस्टन हिकअप के नाम से जाना जाता है। वैसे हिचकी आने पे आप क्या करते हैं? कमेंट करके बताइए और ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए।